नमस्कार दोस्तों, आज मैंने मंगाया है वैद्यनाथ का सीतोफलादी चूर्ण। सीतोफलादी चूर्ण सभी प्रकार की खांसी में उपयोगी है। सीतोफलादी चूर्ण सर्दी, खांसी, जुकाम, नमोनिया, फेफड़ों की खराबी, संक्रमण, भूख न लगना आदि दोषों को मिटाकर बढ़े हुए पित्त को शांत करता है। सीतोफलादी चूर्ण को खाने से कफ बाहर निकलता है। ये कफ निकालने वाली औषधि है। सीतोफलादी श्वास नली की सूजन को भी कम करता है। इसमें इससे कफ कम होता है। इसके प्रभाव से सांस लेना आसान हो जाता है। साइनस में सूजन, एलर्जी, बैक्टीरिया या वायरस के कारण हो सकता है। सीतोफलादी चूर्ण साइनस और संक्रामक साइंटिस्ट के इलाज में सहायक है। सीतोफलादी चूर्ण इम्यूनिटी को बढ़ाता है और ये प्रतिरक्षा प्रणाली में भी सुधार लाने वाली दवा है। ये श्वास नली के संक्रमण के इलाज में उपयोगी है। ये सर्दी, खांसी, जुकाम, गले में खराश के लिए बहुत फ़ायदेमंद दवा है। इसका सेवन करना चाहिए। ये थकान को कम करने में मदद करती है। सीतोफलादी चूर्ण को हमें दिन में 2 बार शहद के साथ में या गुनगुने पानी के साथ में लेना चाहिए। सीतोफलादी सीतोफलादी चूर्ण कफयुक्त खांसी, हाथ पैर टूटना, जलन होना, जुकाम उत्पन्न, सूखा रोग, आपको किसी भी तरह की सूखी खांसी होगी तो सीतोफलादी चूर्ण से आपकी खांसी सही हो जाएगी। सीतोफलादी चूर्ण को आप शहद के साथ में मिलाकर चाटिए, आपका खांसी सही हो जाएगा। किसी भी प्रकार का खांसी हो, चाहे सूखी खांसी या गीली खांसी, बस इसको चाटिए सीतोफलादी चूर्ण को शहद में मिलाकर। आपका सीतोफलादी चूर्ण लेने से आपका खांसी, कफ, आपकी साइनस संबंधी बीमारी और आपका गले में खराश सब सही हो जाएगा। धन्यवाद।